दिल्ली डिवीजन के अंतर्गत दिनांक 14 अप्रैल 2025 प्रतापपुर रेलवे माल गोदाम प्लेटफॉर्म पर हमारे संविधान निर्माता बाबा साहेब अम्बेडकर की जयंती को पूरे धूमधाम से मनाया गया। साथ ही जो भारत सरकार द्वारा भारतीय रेलवे माल गोदाम श्रमिकों के लिए जो मांगे पूरी की गई है, उनकी खुशियों का जश्न भी मनाया। प्रतापपुर रेलवे माल गोदाम के अध्यक्ष श्री पीरू जी ने अपने सभी श्रमिक भाइयों के साथ पूरे धूमधाम से जश्न के माहौल के साथ खुशियां बनाई। इसी प्रकार की खुशियां सभी भारतीय रेलवे माल गोदाम के श्रमिकों के जीवन में आने वाली है। बहुत जल्द वेरिफिकेशन होने के बाद सभी श्रमिक भाइयों की ज्वाइनिंग होगी और सभी को उनका हक अधिकार मिलेगा। कृपया सभी श्रमिक भाई धैर्य बनाकर रखें और अपने पदाधिकारी के संपर्क में रहकर अपने सभी दस्तावेज पूरे कारण भारतीय रेलवे माल गोदाम श्रमिक संघ जिंदाबाद। हमारे राष्ट्रीय प्रभारी श्री मनोरंजन कुमार पासवान जी जिंदाबाद। दिल्ली डिवीजन अध्यक्ष श्री भूपेंद्र कुमार जी जिंदाबाद। दिल्ली डिवीजन सचिव विनोद कुमार जी जिंदाबाद। प्रतापपुर रेलवे माल गोदाम उत्तर प्रदेश दिल्ली डिवीजन।